हेलो सबको, चैनल पर दोबारा खुश आमदीद। आज हम कुछ मुख्तलिफ करने जा रहे हैं। एनिमेशन और ड्राइंग के बजाय हम आज एनिमेशन और एक ज़ाती चैलेंज का मिलाप कर रहे हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, आज मैं 24 घंटे खाना ना खाने का चैलेंज ले रहा हूँ। बिल्कुल, अगले 24 घंटे ना खाना ना स्नैक्स, बस पानी और कभी कभार काफी। अब मैं ये खुद को क्यों कर रहा हूँ? सोचा कि देखो मैं कितनी एनिमेशन का काम कर सकता हूँ जबकि भूख भी लग रही हो। ये मजा आने वाला है, तो देखते रहें कि मैं कैसे गुजारा करता हूँ। नहीं, चलिए शुरू करते हैं। घड़ी को शुरू कर रहे हैं और बाज़ाब्ता तौर पर मैं अपने भूख के सफर के पहले घंटे में हूं। शुरू हो गया। अब 3 घंटे हो चुके हैं। अभी तक मैं ठीक हूं, लेकिन सच बताऊं तो खाने की वीडियोस देखना बहुत मुश्किल हो रहा है। लेकिन फिर भी मैंने एनिमेशन का काम जारी रखा है। एक सीन मुकम्मल कर लिया और अब एक नए प्रोजेक्ट के लिए कैरेक्टर डिजाइन कर रहा हूं। मगर यार, भूख ये वाकई महसूस हो रही है, तो तवज्जो मरकूज रखनी है, काम जारी रखना है। शायद मैं 24 घंटे बगैर खाने के गुजार सकता हूं, अब फिर एक स्नैक की कुर्बानी देकर टूट सकता हूं। चलिए, अब हम आधे रास्ते पर हैं। 12 घंटे गुजर चुके हैं और 12 घंटे बाकी हैं। भूख महसूस हो रही है, लेकिन फिर भी मैं काम कर रहा हूं। आज मैंने 2 मिनट की एक अच्छी एनिमेशन मुकम्मल की और एक नया कैरेक्टर डिजाइन बनाया है। अब भूख वाकई महसूस हो रही है। मैं थका हुआ हूं और सोच रहा हूं कि एक स्नैक ले लूं, अब फिर फ्रीज में जाकर कुछ खाऊं। खाना तुम्हारी लजीज फरेब, तुम मुझे हरा नहीं सकते। चलिए, अब आखिरी घंटा आ चुका है, सिर्फ 1 घंटा बाकी है। मुझे लगता है कि मैं आखिरकार ये चैलेंज मुकम्मल कर लूंगा, मगर सच कहूं तो खाने के बारे में सोचते हुए ख्वाब देख रहा हूं। इतना खाना और बस 24 घंटे गुजर गए और मैंने चैलेंज मुकम्मल कर लिया। ये मुश्किल था, मगर मैंने आखिर तक पहुंचा। जब आप किसी काम को मुकम्मल करने का इरादा रखते हैं और भूख की परवाह नहीं करते, तो आप सब कुछ कर सकते हैं। मगर सच कहूं, मैं अब खाने के लिए तैयार हूं। मैं ये चैलेंज किसी को ना करने का मशवरा दूंगा, मगर ये एक दिलचस्प तजर्बा था। अब खाना खाने का वक्त आ गया है। मुझे लगता है कि मैंने इसका हक कमाया है। इस पागल 24 घंटे खाने के बगैर चैलेंज को देखने के लिए शुक्रिया। अगर आपने ये वीडियो पसंद की तो लाइक बटन दबाएं, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में बताएं कि आप और कौन से चैलेंजेस देखना चाहते हैं। अगली बार तक तख्लीकी रहें और हमेशा याद रखें कि खाना जरूरी है। बाय।